कर दी चौसंग खाओ। आज नॉनवेज नहीं खाऊंगा बिल्कुल। तो मंदिर जाऊं तो आरसी प्लेन उड़ा रहा है $300 का। ये को ये खरीदना था बहुत दिनों से, ये उड़ गया। Sure, take your time. It's windy over there. It's landed perfectly. You're a good pilot. 15 minutes। Thank you. कर लूंगा इस प्लेन को एक दिन। मोमोज जैसी तो नहीं होती हैं। अभी तो भीड़ है यार, कॉन्शियस हो जाते हैं तो बताना पड़ता। मेरी मासी ने मना किया है। तो मैगी के मसाले यहाँ तो मैं मान ही नहीं सकता भाई। साउथ कोरिया, वियतनाम की तो अभी तो बहुत तीखी है। सॉरी बाद में तो ऐसी तैसी कर दी मेरी। इतनी बड़ी मिर्च थी। कौन से अमेरिका गया था वो भाई? क्या कार है? अभिषेक के लिए ये मिलकर और कोई पिएगा नहीं। बेकार सी गाड़ियाँ सारी। लगता है मेरी स्पीड दिखा रहा है।